ओ बकरी बकरी, कोनो बकरी चपा तो हम खाएंगे। ये टेस्ट शॉट है, पता नहीं आप लोग को ऑडियो कैसा आ रहा होगा, नहीं आ रहा होगा। आई होप सो ऑडियो सही आ रहा हो। तो आज हम लोग जा रहे हैं राइड पे। राइड पे कहाँ जा रहे हैं वो आप लोग को पता चल जाएगा। एग्जैक्टली मुझे भी नहीं पता है, बस एक फ्रेंड को पता है और हम लोग उसी के भरोसे सब कोई जा रहे हैं। तो अभी रातू रोड से हमको दिव्यांशु को पिक करना है, उसके बाद हम लोग जाएंगे हॉस्टल, फिर वहाँ से साथ में बढ़ेंगे। भाई ये हेलमेट भारी हो गया आगे सेटअप लगाने की वजह से, बार बार आगे झुक जा रहा है। पता नहीं आप लोग को एंगल सही मिल रहा है कि नहीं। काफ़ी देर हो गया है, हमको अभी तक पहुंच जाना था हॉस्टल, लेकिन मेरा फ़ोन चार्ज नहीं था, उठने में देर हो गया। बहुत प्रॉब्लम है भाई, माइग्रेन तो जीना आराम करके रखा हुआ। पता नहीं आप लोग को एंगल कौन सा सही मिल रहा है, ऐसे रखने पे, ऐसे रखने पे, कैसे रखने पे, तो बताना क्वालिटी कैसा आ रहा है मोटो व्लॉग का। few moments later. ये बढ़िया, तब खड़ा कहाँ है के लिए। हम लोग हॉस्टल से निकल गए हैं, अब बैग ले भाई। कहाँ है सब? चल क्या बे, इतना टाइम लगता है? वो लोग विस्की के साथ है, धीरे धीरे आ रहा है। कहाँ? भाई कौन सा गांव में घुस गए? वाह, सोलर पैनल। भाई हमको ऐसा क्यों लग रहा है कि तुम मारासिली पहाड़ वाला रास्ता है ये।
हाँ ऐसा ही रोड है उधर का भी। मेरा मास्क उतर जा रहा है बार बार। बोले ना, हमको लग रहा है हमारा सिल्ली वाला रास्ता है। इधर ही से गया था। नहीं मारा सिल्ली नहीं, वो भाई यहाँ पानी भी रहता है, पहला बार देखा। हाँ हाँ हाँ। अच्छा सही दिख रहा है। किधर? लेफ्ट? अरे लेफ्ट दिखा रहा है भाई, लेफ्ट दिखा रहा है। नहीं लेफ्ट दिखा रहा है तो। ओ बकरी बकरी, कोनो बकरी चपा तो हम खाएंगे। गौ माता हट जाइए। रिंग रोड तो उधर से भी मिल जाता ब्रो, हम लोग उधर से भी रिंग रोड चढ़ के सीधे आते ना। यही रोड पे मिलता और क्या। हाँ तो यहीं आते। पिछला बार हम लोग आए थे तो अरे वो वाह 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 वाह। आगे वाला ब्रेक मत लेना। हाँ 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 यहाँ से कम पहुँचा दे। ये लोग का बाइक का ग्राउंड क्लियरेंस ज़्यादा है स्कूटर का, मेरा बाइक में नहीं है, सट जाता है। यहाँ से देखा हुआ है, डाइवर्जन लेने बोला। आज बुलेट में ऑफ रोड भी हो जाएगा। हम चलाते हैं। नहीं चला रहेगा। बैग दे। क्या हो गया? चला रहे। राइडर स्विच कर रहे हैं। अभी स्पॉट पे तो पहुंच गए हैं। जगह देखिए बहुत सही है, हालत ख़राब हो गया पहुंचते पहुंचते। भाई इतना जंगल झाड़ में भी इसकी पहली बार आया होगा। हम लोग पहली बार आए इतना। नहीं सच में बाइक ऐसा जगह लेके पहली बार आया। तो ये है लोकेशन, काफ़ी तगड़ा लोकेशन है भाई साहब। भाई क्या रास्ता है। हाँ बहुत गर्मी है यहाँ, और हम लोग सब स्पॉट खोज रहे हैं कहाँ पे बैठा जाए सही से।
लोग तो वहाँ नहा रहा है, बट हम और विस्की यहाँ पे है। विस्की तो अपना स्पॉट खोज लिया है, वहाँ मस्त चिल कर रहा है, और ये लोग अभी तक पानी में ही है। और यहाँ म्यूज़िक वीडियो का शूट चल रहा है। हम लोग रोड तक पहुंचकर वापस आए हैं क्योंकि दिव्यांशु का चश्मा छूट गया है, जो कि वो खोज रहा है। मिला? अब लगता है बारिश होगा, तो व्लॉग को करते हैं यहीं पे एंड। और वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना, और कमेंट करके बताना कि ये मोटो व्लॉगिंग सेटअप कैसा लगा।